Hello students, assalamu alaikum. This is our third lecture, which is about the process of decentralization in developing countries. First of all, we will talk about the demands of for decentralization, for the process of decentralization, and then we go further in this, and we will talk about the problems of decentralization in developing countries. So we start with the lecture. Decentralization has the highest likelihood of success if it is goal that society as a whole subscribes to, as opposed to just being program element of one political party or means for parties in the ruling coalition to divide the spoils. The means that successful centralization efforts need to be proceeded by society-wide dialogue and buy-in by all of most stakeholders in government and civil society. A successful reform strategy must focus not only on the technical aspects but also on the politics and political economy of winners and losers, thus initializing all the constraints reformers will face in the future. Decentralization कोई एक खास जमात, एक खास या दो जमातों का आपस का मामला नहीं है, बल्कि ये एक बड़ा पसंदीदा तरीक़ाकार है गवर्नमेंट को चलाने का, जो किसी भी गवर्नमेंट को सक्सेस तक या कामयाबी तक पहुंचाता है। मगर इसमें सिर्फ और सिर्फ कोई एक खास तबके की तरक्की नहीं है, इसका मकसद ये है कि एक बड़ा लंबा चौड़ा डायलॉग हो जिसमें सिविल सोसाइटी और वो तमाम स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व हों जो इस गवर्नमेंट के प्रोसेस में शामिल होते हैं, और वो तमाम लोग इस एक लॉन्ग डायलॉग करें, बैठें और अपने अपने तहफ़ुज़ात के ज़रिए, अपने अपने इजहार के ज़रिए तमाम मामलात पे डिस्कस करें, और ख़ास तौर पे पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल इकोनॉमी को मद्देनज़र रखते हुए जीत या हार की सूरत में, फ़ायदे या नुकसान की सूरत में, जो इसके कंस्ट्रेंट्स हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, उन तमाम को दूर करते हुए फ्यूचर के लिए एक बेहतर सिस्टम की तरफ रागब हों। Decentralization needs a powerful champion at the center of it to be successful. The institutional arrangement in that respect matter a lot. Selecting a champion in a line ministry, for example the Ministry of Interior or the Ministry of Municipal Affairs, may not work. This ministry may be already overburdened or by work with local entities may be incapable of finding the resources necessary to push forward decentralization, and more importantly may be able to pull rank over other ministries and agencies at the central level, which may see decentralization as a threat to their own turf and power. Decentralization ki aham zarurat ye hai ki ye ek aisa koi centric character chune, koi aisa leader chune, champion chune jo inki mamlaat ko कामयाब बनाने के लिए एक अहम किरदार अदा करें। इसके लिए इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट बहुत ज़रूरी है, इंस्टीट्यूशन का स्ट्रॉन्ग होना बड़ा ज़रूरी है। कोई भी ऐसी मिनिस्ट्री में कोई ऐसा आदमी, जिस तरह मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है या म्यूनसिपल अफेयर की मिनिस्ट्री है, अगर वो कामयाब नहीं होती तो इसमें उसकी नाकामी की सूरत में देखना यह है कि नाकामी के लिए उसकी वजह, उसकी जो इनकेपेबिलिटीज़ हैं वो क्या है। क्या या तो वो उस पर ओवरबर्डन हो सकता है, या ये हो सकता है कि वो लोग उसमें जो लोग थे वो इस काबिल नहीं थे कि मिनिस्ट्री को लुक आफ्टर करते, टेक अप करते। तो इसलिए डिसेंट्रलाइजेशन और उस सूरत में नाकाम भी हो जाती है। एक ये भी हो सकता है कि कुछ ऐसे लोग जो मिनिस्ट्रीज़ और एजेंसीज़ के आपस में इसमें साथ साथ चल रहे होते हैं, कुछ ऐसा भी होता है कि उनका अपना पावर या उनकी अपनी टर्फ या उनकी अपनी मोनोपोली भी होती है, जो डिसेंट्रलाइजेशन के प्रोसेस की वजह से ख़त्म होने का ख़तरा भी होता है। लिहाजा वो मिनिस्ट्रीज़ को फिर उसमें ऑब्स्टेकल पैदा करते हैं, और उसमें ये कह लें कि मिनिस्ट्रीज को चलने के लिए उसमें हर्डल्स पैदा करते हैं। Decentralization reforms that shift of power create a new tier of government are more likely to create tensions to be less successful than decentralization reforms that provide more autonomy to existing entities in already existing area of activity. But
But in any case, the right place to start any decentralization reform to establish a clear assignment of expenditure responsibilities at all different levels of government. Other important elements of decentralization, such as political accountability, revenue autonomy, or equalization, will make little sense without a transparent assignment of function. A decentralization ke liye jahan shift of power aur government ke saath naye ek behtar taluqat, ek behtar bond banane ki jahan zarurat hai, usme ye bhi ho sakta hai ki hukumat ke kuch idaron ke darmiyan koi tension create bhi ho sakti hai. Lekin baat phir wahi jo aham baat hai ki sabse zyada idaron ki autonomy zaruri hai. Decentralization ke mamle mein jo political accountability hai wo badi zaruri hai. Phir jo expenditure unko diya ja raha hai government level pe, uska akhrajat ka mamle ko check karna bada zaruri hai. To asal mein decentralization jahan par function hai, wahan institution ke sath ye bhi dekhna hai ki institution ko jo funding ho rahi hai wo aaya is zimme mein sahi kharch ho rahi hai ya nahi. The most direct way to achieve clarity and transparency in the assignment functional responsibility to assign each of them exclusively and fully to a single level of government. Nevertheless, this may not always be feasible or even desirable from particular nation perspective, even though there are general principles such as economies of scale, judicial spillover, representation and accountability that are helpful in the assignment of functional responsibilities. These are guiding and deterministic principles. Other considerations such as history, societal institution and other can have meaningful bearing on the final assignment. So इसमें हम ये देखेंगे कि ये एक बड़ा इसमें तमाम लेवल पर एक ट्रांसपेरेंसी पैदा करने के लिए, एक क्लैरिटी पैदा करने के लिए ये ज़रूरी है कि तमाम लोगों को एक ख़ास जिम्मेदारियां दी जाएं जो उनके नेशनल पर्सपेक्टिव की हों और उसके तमाम जो है उसूल वज़ा किए जाएं उनकी ड्यूटीज़ के और उनकी ड्यूटीज़ की किसी भी कोताही की सूरत में, इकोनमीज़ को, ज्यूरिडिक्शन को, फैसलों की जो सिस्टम है उसको, एक रिप्रेजेंटेशन को, अकाउंटेबिलिटी को, इन तमाम जितने भी मामला हैं इनको ख़ास तौर पे चेक किया जाए. सोसाइटी इंस्टीट्यूशन को और दूसरे मीनिंगफुल इंस्टीट्यूशन जो कि फाइनल असाइनमेंट हो सकते हैं उन पर ख़ास नज़र रखी जाए. डिसेंट्रलाइजेशन विल वर्क वेल ओनली इफ डिसेंट्रलाइज एंटिटीज हैव एक्सेस टू adequate revenue. Again, that to talk about the revenue, the mix between own revenues will vary between countries. Own revenue have to be clearly owned and be a meaningful source of financing in making marginal budget decision for accountability and for the entire budget. For fiscal responsibility, transfer revenue needs to address vertical imbalances and horizontal disparities among sub-national jurisdictions in revenue capacity and expenditure need. Transfer revenues have to be appropriate in their design and not create disincentives to good public management. In addition, revenues registered in the book and really available resources may not be the same if cash management is not under the control of owner of the revenue resources. डिसेंट्रलाइजेशन के लिए ज़रूरी है कि जितने भी इदारे हैं उनको एक मखसूस रेवेन्यू, एक मखसूस फाइनेंस फ्राहम किया जाए. ये मुख्तलिफ मुल्कों में वेरी कर सकता है, मुख्तलिफ स्टेट्स में वेरी कर सकता है किसके लिए क्या चीज़ ज़रूरी है. डेवलप्ड कंट्रीज़ में रिसर्च पर बहुत ज़्यादा ज़ाहिर खर्च हो रहा होता है, उनको रिसर्च के लिए बहुत ज़्यादा पैसे रखने पड़ते हैं. जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं या गरीब ममालिक हैं वहाँ पर क्योंकि खुराक का, मेल न्यूट्रिशन का, रिहाइश का, इन ये चीज़ें बड़ी प्रॉब्लमेटिक्स हैं तो वहाँ पर ज़्यादा सेहत का, वहाँ पर ज़्यादा इसको आम तौर पे अगर हम अपने मुल्क में गौर करें तो हम क्योंकि एक डेवलपिंग नेशन है और अपने हमारे हमसायों से ताल्लुकात को खास अच्छे नहीं है, लिहाजा हमें एक बहुत बड़ा हिस्सा अपने डिफेंस पे खर्च करना पड़ जाता है जो इम्बैलेंस पैदा कर. अब ये हॉरिजेंटल और वर्टिकल इम्बैलेंस यही मामला है
कि जिस चीज पे हमने ज्यादा खर्च करना है, फर्ज करें वो एजुकेशन है या हेल्थ सेक्टर है, उस पर हम नहीं खर्च कर पाते और हमारे इम्बैलेंस ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो असल सबसे बेहतर जो बात है वो ये है कि अपने जितने भी हमारे रिसोर्सेज हैं उनको बेहतर अंदाज में खर्च करना है, उनको मैनेज करना है, रजिस्टर्ड करना है तमाम चीज़ों को बुक्स में, और उसका जो कंट्रोल है वो उन ऑनर्स के हाथ में होना चाहिए जो इसके लिए जो इनके स्टेक होल्डर्स हैं। डिसेंट्रलाइजेशन विल नॉट वर्क इफ इट क्रिएट्स मैक्रो इंस्टेबिलिटी और इवन इट ओनली थ्रेटन्स टू रूल। ठीक है, बिल्कुल मैक्रो लेवल पे अगर ये जाके लोगों में ये खौफ पैदा कर दे या ऐसा करे कि वो इंस्टेबिलिटी महसूस करें तो ये कामयाब नहीं होगी। वन की इशू इज दैट कॉन्टेक्स्ट इज प्रॉपर रेगुलेशन एंड कंट्रोल ऑफ इशूइंग ऑफ सब नेशनल डेट। इवन दो दिस इज नॉट ईजी टास्क, देयर इज नाउ एन एम्पल इंटरनेशनल एक्सपीरियंस ऑफ बेस्ट प्रैक्टिस एंड हाउ दे कैन बी अडॉप्टेड टू पर्टिकुलर नेशन कॉन्टेक्स्ट। सब नेशनल prudential borrowing can be an effective tool for financing capital infrastructure need and thus regulating and controlling the activity of is superior to a strategy that prohibits it outright for the sake of macro instability threat. उसने कहा इसको अब इसको control करने के लिए इस मामले को हम सब national debt के जरिए control करते हैं। ये हालांकि ये किसी कर्जा लेके किसी मामले को चलाना कोई आसान मामला नहीं है, लेकिन आम तौर पर हम बोरो कर रहे होते हैं, ख़ास तौर पे जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो अगर इसको फिर बात वही है कि अगर यही डेट अगर बेहतर अंदाज में इस्तेमाल हो जाए तो ये अगर इसकी एक्टिविटी सुपीरियर हो तो हम इसमें बेहतर तरीके से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और मैक्रो स्टेबिलिटी का जो थ्रेट है वो खत्म हो सकता है, लेकिन आम तौर पर ऐसा नहीं होता। डिसेंट्रलाइजेशन इज नॉट ओनली अबाउट द सेंटर प्रोविंशियल रिलेशन बट आल्सो फिस्कल डेवोल्यूशन एट ऑटोनॉमी एट द लोएस्ट लेवल ऑफ गवर्नमेंट वेयर मोस्ट सर्विसेज अफेक्टिंग द ऑर्डिनरी लाइफ ऑफ सिटीजन आर प्रोवाइड। अ कॉमन फेलियर ऑफ डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम अराउंड द वर्ल्ड इज कोएग्जिस्टेंस ऑफ सिग्निफिकेंट डिसेंट्रलाइजेशन इन सेंट्रल प्रोविंशियल रिलेशन एंड strong centralized regime between the provinces and local government. Now this is the real matter. is pe khas gaur karein, ye bilkul hamare mulk wala mamla hai currently jo chal raha hai. Ye sirf central provincial relation ka mamla nahi hai balki ye fiscal devolution, ye asasson ki taqseem ka hi mamla hai. Ab yahan par problem kya hai khas taur pe in wale kahin par decentralization itni aapne suna hoga, पिछले दिनों 18वीं तरमीम का मामला चल रहा था, ये एक बड़ा मामला है क्योंकि एनएफसी अवार्ड आपने सुना होगा, नेशनल फाइनेंस कमीशन जो पाकिस्तान में है उसमें सूबे ये कहते हैं कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो हमारा पूरा हिस्सा अदा नहीं करती। अच्छा, जबकि सेंट्रल गवर्नमेंट ये कह रही है साथ ही साथ कि 18वीं तरमीम की वजह से, एनएफसी अवार्ड की वजह से कुछ चीज़ों की वजह से सूबों के पास इतनी ताकत आ गई है कि वो सेंटर की बात नहीं सुन रहे और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स में किसी हद तक जमहूरियत नहीं रही बल्कि आमरियत आ गया। तो ये सारा वही मामला है कि कुछ मामलात में इनको आज़ादी देने से सूबों को या सिटी गवर्नमेंट्स को या लोकल गवर्नमेंट्स को, उसमें कहीं कहीं ये केस भी सामने आया है कि फिर वो इस कदर अपने खजाने में अपने फिस्कल ऑडिट में इस कदर आज़ाद होते हैं कि वो मरकज़ की बात नहीं सुनते। ये एक बड़ा थ्रेट होता है फिस्कल डिसेंट्रलाइजेशन में। डिसेंट्रलाइजेशन हाउएवर वेल डिजाइंड इन लॉ will not work if human resources are not adequate. अगर इंसानी ज़राए पूरे नहीं हैं, human resources पूरे नहीं हैं, तो ये नाकाफ़ी होगी, सही काम नहीं करेगी। हालांकि इसमें law and order का एक पूरा system है, laws by laws बने हुए हैं। This means a particular need of well-trained local public servants. एक बड़ा ज़रूरी है local public servants, particularly in the area of budgeting and financial and management. With second, these human resources be under the effective control of sub-national governments, for example in terms of hiring, firing or salary setting, which means that their loyalty must be at this government level. One also needs competent local politicians that are held accountable by their population and who may also have to be trained. उन्होंने कहा कि ये वो लोग हैं जो ऐसे काबिल लोग इसमें लगाए जाने चाहिए जो इसको कंट्रोल करें और ये सब नेशनल गवर्नमेंट के जरिए कंट्रोल करें।
इनको ये लोग अपने बजटिंग में, अपने मैनेजमेंट में बड़े काबिल होने चाहिए, साथ ही साथ ये लोग जो लोकल लेवल के कम्पिटेंट पॉलिटिशियन हैं उनके साथ उनको अकाउंटेबल होंगे, और वो लोग अकाउंटेबल होंगे अपनी पॉपुलेशन को, जो पॉलिटिशियन इनके अकाउंटेबल होंगे, और इसी तरह इन लोगों को एक सिस्टम के साथ ट्रेन किया जाएगा। सक्सेसफुल डिसेंट्रलाइजेशन रिक्वायर स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन फॉर रेवेन्यू रेजिंग, मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल एंड सो ऑन इन कंट्रीज वेयर सम फंडामेंटल स्टेट्स फंक्शन सच एज टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन एंड कस्टम्स ऑफ ट्रेजरी सिस्टम आर कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज, सेंट्रल गवर्नमेंट्स मे बी इंस्टीट्यूशनली टू वीक एंड दस इफेक्टिव डिसेंट्रलाइजेशन कैन रिक्वायर द प्रीवियस रिसेंट्रलाइजेशन ऑफ सम फंक्शन। उनका बाद फिर एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट की जरूरत है डिसेंट्रलाइजेशन के लिए ताकि वो इंस्टीट्यूशन को संभाल सके। बाद जगह ऐसा हुआ है कि जहाँ डिसेंट्रलाइजेशन कुछ ज़्यादा ही हो गई है और वहाँ पर ये जो टैक्स कलेक्शन के महकमे हैं, ख़ास तौर पर हुकूमत को जहाँ से आमदन होती है सेंट्रल गवर्नमेंट को, वो सूबाई लेवल के पास चले गए और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कुछ ज़्यादा असासे नहीं हैं, तो वहाँ पर डिसेंट्रलाइजेशन को रीसेंट्रलाइजेशन की ज़रूरत होती है। उसके कुछ अमूर को, कुछ अफाल को रीसेंट्रलाइज भी किया जाना चाहिए। मुकम्मल आज़ादी देकर सेंटर अपनी ताकत खो देता है। सो डिसेंट्रलाइजेशन इन डेवलपिंग कंट्रीज इज ऑफन सपोर्टेड बाय आउटसाइड डोनर्स, बट ऑफन देयर मे बी एज मैनी visions of decentralization as there are donors, and hence it is quite important to ensure proper coordination of these activities at the risk of otherwise well-intentioned efforts bringing confusion and possibility ultimately derailing the reform. The coordination can take place voluntarily, but more often than not both donors and recipient agencies will pay lip service to it and de facto oppose it. A good approach is for the country authorities to lay down their priorities and coordinate international aid, by example, through the creation of municipal development fund, but regardless of the agency that is put in chain. Effective coordination will require an explicit decentralization strategy and implementation plan for that strategy. So in this slide, we can say that the whole of this process needs international aid, the residential stakeholder, स्टेक होल्डर जो रेजिडेंशियल हैं वो भी उन्हें इंटरनेशनल एड की भी ज़रूरत पड़ेगी। उस एड को ख़ास तौर पे बड़े ध्यान से खर्च करने की भी ज़रूरत है, और अगर किसी भी एक स्टेक होल्डर का मामला हल नहीं हो रहा तो वो इस मामले में मेहनत नहीं करेगा और लिप सर्विस की कोशिश करेगा, सिर्फ ज़बानी जमा खर्च से मामला चलाने की कोशिश करेगा, तो इस सूरत में ऐसा नहीं होगा। तो इसको कंट्रोल करने के लिए एक म्यूनसिपल डेवलपमेंट फंड होना चाहिए जो किसी भी एजेंसी या किसी भी जो रेजिडेंशियल स्टेक होल्डर हैं उनके जो डिमांड्स हैं या जो उनके मुतालबात हैं उनसे कत नज़र मुल्की सलामती और मुल्की तरक्की के लिए फैसला करे और एक ऐसी कंपिटेंट और एक इम्प्लीमेंटेशन करे एक ऐसी स्ट्रेटजी की जिससे पूरे मुल्क में डिसेंट्रलाइजेशन के ज़रिए स्टेट में फ़ायदा हो। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो डिमांड्स हैं डिसेंट्रलाइजेशन की, जिनको मद्देनज़र रख के हमने डिसेंट्रलाइजेशन को इसमें गौर तलब, यानी अगर हम इसको करक्स इसका निकालें तो सबसे पहले काबिल लोग, उसके बाद एक सरमाया, सरमाया को खर्च करने के लिए एक मखसूस अथॉरिटी, और फिर उस अथॉरिटी को चेक करने के लिए उस पर एक और अथॉरिटी, और फिर एंड पे पब्लिक पार्टिसिपेशन, लोगों की पार्टिसिपेशन इसमें कि जो लोग इदारों को चेक करने वाले हैं फिर उनको चेक करने के लिए अवाम है। तो ये एक सारा प्रोसेस है जिसके तहत हम ये सारा चेक करते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम जो प्रॉब्लम्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। सो विल मीट वेरी सून इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।